पापा पापा मैं बहुत दूर से आ रहा हूँ, लेकिन मुझे कोई बस नहीं मिला। इन गुब्बारों का एक अच्छा सा बस बना दीजिए। दोस्तों, बस बनाने में तो काफी मेहनत लगेगी, लेकिन मैं अपने बेटा का ख्वाहिश पूरा करने के लिए इन गुब्बारों की मदद से एक अच्छा सा बस बना देता हूँ। ये लो दोस्तों, मैं अपने बेटा के लिए गुब्बारों का बस बना दिया। पापा पापा दोस्तों को डराने के लिए इसके जैसा बड़ा सा डायनासोर बना दीजिए। ठीक है, तो तुम्हारे लिए इन गुब्बारों का एक अच्छा सा डायनासोर बना देने से पहले अगर आप भी अपने माता पिता से प्यार करते हैं, वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिए। ये लो दोस्तों, मैं डायनासोर बना दिया। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।